नमस्कार दोस्तों, क्या आपके भी जॉइंट से कट-कट की आवाज आती है? यदि आपके जॉइंट से कट-कट की आवाज आती है, आपके शरीर के किसी भी हिस्से से कड़-कड़ की आवाज आती है, तो ये वीडियो आपके लिए है। मेरा नाम डॉक्टर कैलाश धाकड़, श्री आदियोगी चिकित्सालय मंगलवाड़ के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम एक मिथ को, एक भ्रम को तोड़ने वाले हैं। कई सारे व्यक्ति होते हैं जो बोलते हैं कि उनके जॉइंट से, खासकर उनके घुटनों से कट-कट की आवाज आती है। घुटने हमारे शरीर का सबसे बड़ा जॉइंट्स है। हर किसी व्यक्ति के घुटनों से कट-कट की आवाज आती है। दोस्तों, नॉर्मली कट-कट की आवाज किसी में भी आ सकती है और किसी भी उम्र में आ सकती है। इसके लिए आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन कुछ कंडीशन होती है जिसमें आपको सचेत रहने की आवश्यकता पड़ती है। तो इस वीडियो में हम उन कंडीशन के बारे में बात करने वाले हैं जिस कंडीशन की वजह से घुटनों से आवाज आती है। हमारे जॉइंट्स के बीच में कार्टिलेज होता है और हमारे प्रत्येक जॉइंट्स के बीच में साइनोवियल फ्लूइड होता है, पानी होता है, लिक्विड होता है, जिसको साइनोवियल फ्लूइड बोला जाता है। और इसी साइनोवियल फ्लूइड के बीच में यदि हवा के बुलबुले आ जाते हैं, एयर आ जाती है, और जब हम किसी जॉइंट्स को मूवमेंट करवाते हैं, किसी जॉइंट्स को मोड़ते हैं, और जब मोड़ते समय वो एयर बबल है, जो हवा के बुलबुले हैं, वो रगड़ खाने की वजह से वो फूटेंगे। तो जो एयर बबल फूटते हैं उसकी आवाज को क्रैकिंग साउंड, पॉप साउंड बोला जाता है। और नॉर्मली यदि आपको किसी प्रकार की तकलीफ नहीं है, दर्द नहीं है, नॉर्मली आप उठते बैठते हो, उस समय यदि आपके घुटनों से आवाज आती है तो इसके लिए आपको घबराने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। ये एयर के बुलबुलों की आवाज है। कई बार जब हम किसी जॉइंट्स को अचानक से मोड़ते हैं, अंगुलियों में बजाते हैं इस तरह से, ये जो है ना, ये आवाज आप देख सकते हो, ये आवाज नॉर्मली पॉप साउंड है। और हमारे साइनोवियल फ्लूइड के बीच में गैस के बुलबुलों की आवाज है। जब ये बुलबुले फूटते हैं तो उस केस में इस तरह की आवाज आती है। और ये आवाज लगातार नहीं आती है। जैसे ही मैं 15-20 मिनट, आधे घंटे बाद फिर से अंगुलियां चटकाऊंगा तो उस केस में मेरे को फिर से इसी तरह की आवाज आएगी। तो ये आवाज नॉर्मल है। तो घुटनों से, जॉइंट से नॉर्मली आपकी आवाज आ रही है, किसी प्रकार का दर्द नहीं है, किसी प्रकार की स्वेलिंग नहीं है, तो उसके लिए आपको घबराना नहीं है। नॉर्मली हर किसी में ये आवाज आती है और ये एयर गैस के बुलबुलों की आवाज है। यदि आपकी आवाज के साथ में दर्द होता है, उस केस में आपको सचेत होने की आवश्यकता होती है, क्योंकि हमारे प्रत्येक जॉइंट्स के बीच में कार्टिलेज होता है और उस कार्टिलेज के अंदर और जॉइंट्स के आसपास में साइनोवियल फ्लूइड भरा होता है। जब किसी भी वजह से वो कार्टिलेज घिसता है या फिर आपकी मांसपेशियों में स्टिफनेस आई हुई होती है, तो उस केस में जब भी आप अपने जॉइंट्स को मूव करवाओगे तो आपको दर्द होगा, जॉइंट्स के आसपास में सूजन आएगी। इसमें आपको इलाज लेने की आवश्यकता पड़ती है। वो एक मेडिकल कंडीशन हो जाती है। यदि आपके पॉप साउंड के साथ में दर्द हो रहा है, सूजन आ रही है या फिर जॉइंट्स अटक रहा है, उस केस में आपको हॉस्पिटल जाने की आवश्यकता है, अपने डॉक्टर्स की सलाह लेने की आवश्यकता है। जैसे ही आप बैठे तो आपका जॉइंट्स फंस जाता है, रुकना पड़ता है, चलते समय आपको रुकना पड़ता है, सीढ़ियां चढ़ते समय, सीढ़ियां उतरते समय आपको रुकना पड़ता है, और सीढ़ियां चढ़ते उतरते समय आपके घुटनों से आवाज आती है, आवाज के साथ में दर्द होता है, तो आपको हॉस्पिटल जाने की आवश्यकता है। उस चीज को आपको इग्नोर नहीं करना है। जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ती है वैसे वैसे आपकी हड्डियों में डिजेनरेटिव चेंजेस होते हैं, आपके बॉडी में फ्लूइड की मात्रा कम होने लगती है, कार्टिलेज घिसने लगते हैं, और जब कार्टिलेज घिसते हैं तो उसकी वजह से हड्डियां आपस में टच होने लगती है। तो ये एक ओल्ड एज के कारण हो सकता है। जैसे आपकी उम्र 45-50 साल से अधिक है, 60 साल के आसपास में है, उस केस में आपके घुटने से आवाज आ सकती है और आपके अन्य जॉइंट्स से आवाज आ सकती है। यदि आवाज के साथ में दर्द ज्यादा है, जॉइंट्स के आसपास में सूजन आ रही है, तो उस केस में आपको हॉस्पिटल विजिट करने की आवश्यकता है। अपने नजदीकी डॉक्टर्स से सलाह ले सकते हैं। यदि आपको जॉइंट से रिलेटिव, स्पाइन से रिलेटिव, नर्व से रिलेटिव किसी भी प्रकार की तकलीफ है तो आप हमारे क्लिनिक विजिट कर सकते हैं और डिस्प्ले पे जो नंबर चल रहे हैं उन पे संपर्क कर सकते हैं।